अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सारे। उम्मीद करो सारे ठीक ठाक हो, सो खुश हो, सो अपनी जिंदगी करने हो, सो इंजॉय। तो तुम तकने लगे हुए शामी कश्मीरी व्लॉग। तो मैं शामी कश्मीरी यार, अज मौसम बड़ा प्यारा है। इतनी सर्दी है, इतनी सर्दी। अगर मैं टोपी लाई तो कदे व्लॉग नहीं बनाया, अज भी टोपी लानी पी। बहुत सर्दी है। इस बाद ना मौसम चेक कराने, बारिश लती है कल परसों ने आंधी है, तूफानी बारिश है, ठीक है ना। तो अज इतनी सर्दी है, मैं कोई प्लान बना, मैं कोई फूड ना व्लॉगिंग की, कोई चीज़ चटपटी सी चीज़ बनाई जाए। तो मैं फिर सोचा घर आह्लें को मशवरा दिंदा हूँ जुल्ले अग्गै कोई चीज़ां ही नहीं हूँ फिर दसो क्या बनाने हैं, ठीक है ना। तो बड़ा मजा इस अज ने व्लॉग। चलो उसी पहले मौसम दसने व्यू। तो तुम क्या करो, चैनल करो सब्सक्राइब, वीडियो करो लाइक। तो चलो तुम तको जी मौसम अज बड़ा प्यारा है। चलो जी मौसम चेक करो, निक्की निक्की बारिश लती है चकते पर नाले कि सट्टे ने लगे हुए। वाह चढ़ पे यार, राता नहीं 2-3 दिन कहते। चलो हम जुल्ले दुकाना पर उत्थे कोई चीज़ां इन्ने फिर तुम दसने कि अज क्या बनाने। लेट्स गो। बारिश भी पिंडा चिकने का बुन जुलिया दुकाना पर उतना इन्ना बेसन निकलो क्या बारिश बहुत सख्त है। चेक करो I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good जी बहुत ठंड सी मोटरसाइकिल है पर हाथ बाहर बनी गए। चलो जी हम लवाने मोटरसाइकिल ने बेसन भी इंदा, दुध भी इंदा, चाह शाह दा पकौड़े वगैरह का इंतजाम करने ना कोई सकना। चलो ये लवाने नालों लेट्स गो। अंदर जुलियां का सिस्टम वगैरह स्टार्ट करने आप जो बारिश लेनी है तो लाइट तो दसती नहीं जन हूँ दिने जी। अंदरों प्याज टमाटर ठीक हो जाए। आने बैटरी 20% है, थोड़ी लाइट ही कोई नहीं, बंदा क्या करे। चने जी हाँ, आलू भी थोड़े न प्याज भी। तो चलो ये चाहिए जुल्ले हैं रसोई अंदर। ओके चलिए जी अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। पहले आलू प्याज कटने हैं रखे हुए इन्हें सारे कट के फिर तो सुना मिलने आलू प्याज कट्टी है। आलू भी कटन गए, प्याज भी कटन गया, मर्चा शर्चा सारा कुछ कटिंग उन्हें सारी करने मिक्स। तो चलो कोल चल जी मिक्स करा। चले जी पा गया जी प्याज पे हूँ जी मर्चा यही थोड़ी जी मर्चा। चलो इससे पर गुजारा करनी है सारा कुछ थोड़ा जा मतलब आलू वगैरह सारा कुछ कटिंग। तो हूँ मैं आया जी अपने क्यारियां शारियां इतों धनिया चुना है। दिस इज डीज आर धनिया। ये धनिया तो चूनी का अंदर जुस होंगे फिर तो बस मजा आई जाती। चलो धनिया चूनी तो मैं अंदर जुली से मिलना। लेट्स गो। जी हम बेसन पाने लगे हुए, इस तो बाद नमक मिर्च मसाले ऐड करी फिर सारे मिक्स कर सा। चलो भाई जो तुम दसने हैं सारा कुछ।
दोस्तों सारा मसाला रेडी करी छोड़िया हूँ इस चाड़सा चुल्हे पर इस नहीं चाड़ना घ्यो बस घ्यो च क्या बस जी जिन्हें कढ़ाई बस तेल फिर पकौड़े तलसा तो फिर मर्जी नाल खासा तो चलो तुम दसने किस तरह तलसा तो पहले अग अस पकाई भी है उधर अगे को जुलिया का ऐ करो मसाला अस तैयार किया लेट्स गो चमचा थोड़ा थोड़ा करना बेसिक क्या इसे मैं चेक कर लिया बंदा इतनी सवेरे ने मेहनत करी तो अज पकौड़े मजे ना बनते हुए क्या फायदा मजेदार मजेदार तो दोस्तों सारा कुछ तैयार हो गया पकौड़े वगैरह बड़े मजे ने आज पकौड़े बनते हैं मौसम भी बड़े मजे ना था इस ठंड ने मौसम भी पकौड़े वगैरह चाह वगैरह खाओ तो बड़ा मजा आई जना तो फोन आना बंद होला राती भाई चार्ज पकौड़ से लाया तो बिजली भी कोई नहीं होनी इसलिए तो बस आज ना व्लॉग बस इतने चैनल करो सब्सक्राइब वीडियो करो लाइक जैसे व्लॉग पसंद आया तो अल्लाह हाफिज।